बुजुर्ग थे वो नसीहत कर रहे थे और उनकी नसीहत जो थी ना मुझे बड़ी पसंद आई वो नसीहत क्या थी दो नसीहतें उन्होंने की पहली नसीहत ये थी वो कहने लगा कि भाई लज्जत के पीछे कभी गुनाह ना करना अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे कभी गुनाह ना करना वो इसको मज़ीद वजाहत करने लगा वो कहने लगा उसकी वजह यह है कि लजत जो है वो वक्ती होती है मतलब वो उसी वक़्त आपको महसूस होगी बाद में ख़त्म हो जाएगी लजत दो पल की होती है दो घड़ियों की होती है वो ख़त्म हो जाती है लेकिन वो जो गुनाह तुम्हें मिलेगा वो ऐसा गुनाह होगा कि तेरा साथ नहीं छोड़ेगा वो कब्र में भी, भी तेरे साथ जाएगा क़्यामत वाले दिन भी तेरे साथ होगा हती कि वो तब तक तेरा साथ नहीं छोड़ेगा जब तक तुझे जहन्नम में न धकेल के आ जाए तो कभी भी थोड़ी सी लज्जत के पीछे न गुनाह न करना इससे बचते रहना एक नसीहत ये थी दूसरी नसीहत ये थी कि ज़रा सी मुशक्क़त के पीछे कोई नेकी ना छोड़ना क्योंकि मुशक्क़त को देखकर काफ़ी सारे बदले डर जाते हैं तो मुशक्क़त को देख कर कभी भी नेकी को तर्क न करना क्योंकि मुशक्क़त जो हमें उठानी है वो तो ख़त्म हो जाएगी लेकिन वो जो नेकी हमें हासिल होगी वो नेकी हमारा साथ ऐसे देती रहेगी कि वो कब्र में भी, भी हमारे साथ होगी हशर में भी हमारे साथ होगी यहाँ तक कि वो हमें जन्नत का दाखला दिलवा के वापस आएगी तो ये दो चीज़ अपने जहन में रखिएगा ज़रा सी ख्वाहिश के पीछे कभी गुनाह न करना और थोड़ी सी मुशक्त को देख कर कभी नेकी न छोड़ना जैसे सुबह की नमाज़ के लिए उठना है बात तो बड़ी मुश्किल आ गई सुबह की नमाज़ के लिए उठना नमाज़ पढ़ना सुबह की अपने नरम बिस्तर छोड़ना अब तो खैर ए सी लगे हुए ए सी वाला कमरा छोड़ कर मस्जिद में आना बड़ी मुश्किल बात है मुशक्त है ना लेकिन ये वक्त ही होगी जब हम उठ जाएंगे वज़ू कर लेंगे उसके बाद फिर हमें वो चीज़ महसूस नहीं होगी मुशक्त को देख कर कभी नकी न छोड़ना इनकी बात फैलाना सदकै जारिया है सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर किया